नमस्कार, अजय इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। ये डीटीएच सेटअप बॉक्स का पावर सप्लाई मदरबोर्ड है। आज हम इसमें से दो पावर सप्लाई रिपेयर करने वाले हैं। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि डीटीएच का पावर सप्लाई की क्या बनाना है, तो उनके लिए मैं बता दूं कि 9 वाट एलईडी ड्राइवर सर्किट अगर बन जाती है तो ये पावर सप्लाई भी बनाने में कोई बुराई नहीं है। और सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके आउटपुट वोल्टेज से, ताकि जो लोग नए हैं उनके लिए बनाना आसान हो जाए। तो यहाँ देखिए, यहाँ इसका सप्लाई लिखा हुआ है 3.3 वोल्ट लास्ट में और 5 वोल्ट स्टार्टिंग में। और ये जो डायोड आप देख पा रहे हैं, ये सारे डायोड वोल्टेज आउटपुट पर लगे हुए हैं। सिर्फ दो डायोड 3.3 वोल्ट के लिए वर्क करती है, इसलिए कि उसको 5 वोल्ट से बनाया जाता है। और ये 12 वोल्ट की सॉकेट है, जिससे आप एक्सटर्नल ऑडियो पहले आती थी 6283 वाली, उसके लिए, या आपको अगर अलग से कोई सप्लाई लेना हो तो यहाँ से आप आउटपुट ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम पहले इसको थोड़ी सी बता दें। इसका जो पावर सप्लाई, यहाँ से 220 वोल्ट स्टार्ट होती है हमारी, और एक फ्यूज और लाइन फिल्टर ट्रांसफार्मर जो कि चॉपर जिसको कहते हैं, वहाँ से होती हुई हमारी जाती है। ये देखिए चॉपर है। और ये काली वाली जो आप देख रहे हैं राइट साइड लेफ्ट साइड में, वो हमारा फ्यूज लगा हुआ है। और 431 आईसी जो कि सारे एसएमपीएस में होती ही है। तो देखिए यहाँ पे एक पीएफ लगी रहती है ब्लू कलर की, ये जो मैं हमेशा आपको वीडियो में बताता रहता हूँ कि ये भी शॉर्ट हो जाती है और करंट आने की प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले हम इसको मल्टीमीटर से इसके एसी इनपुट की जांच, एसी को एसी मल्टीमीटर में रख के एसी रेंज में चेक करेंगे। उसके बाद लाइन बाय लाइन, स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ फ्यूज के पास चेक करेंगे। देखिए इसका फ्यूज बिल्कुल ओके है, इसलिए कि लाइन इस तरफ मिल रहा है और ये चॉपर यहाँ इनपुट में सप्लाई मिल रहा है चॉपर के, और आउटपुट में नहीं मिल रहा है। आप देख रहे हैं। तो चॉपर तो खराब ही खराब है। अगर चॉपर खराब है तो बहुत कम ऐसा चांस होता है कि चॉपर बदल देने से हमारा पावर सप्लाई ओके हो जाए। और देखिए इसका एक ही लेग खराब है, एक एक बिल्कुल ओके है। तो सबसे पहले हम उस लेग को जोड़ेंगे। देखिए अगर जोड़ देने से हमारा पावर सप्लाई प्रॉपर वर्क करने लगा तो ठीक है, लेकिन इस तरह से जोड़ना नहीं है। ये मैं बस चेक करने के लिए ऐसा दिखा रहा हूँ। अगर चॉपर खराब है तो उसको नया लगा देना चाहिए, या किसी पुराने बोर्ड में अगर मौजूद है तो लगा देना ठीक रहता है। इसलिए कि अगर आगे हमारा शॉर्ट हो तो ये चॉपर भी हमें फ्यूज की तरह ही कभी कभी बचाता है। जो आगे मैंने दूसरा पावर सप्लाई बोर्ड बनाया हुआ है उसमें आप देखेंगे। अब दोनों का देखिए, यहाँ सप्लाई हमारा मिल गया। इसके बाद आगे बढ़ते हुए हम डीसी सप्लाई डायरेक्ट कैपेसिटर के पास, देखिए यहाँ भी आ गया। इसके बाद एसएम ट्रांसफार्मर, यहाँ तक सप्लाई आने से भी कोई ज़रूरी नहीं रहता है कि हमारा सेकेंडरी सेक्शन ओके हो गया।
या पावर सप्लाई बन गया। तो यहाँ के बाद हम आउटपुट चेक करेंगे। कूल एरिया इसको कहते हैं। यहाँ इस तरफ करंट नहीं आता है। देखिए सप्लाई यहाँ तक तो प्रॉपर बन गया, ये पावर सप्लाई हमारा ओके हो गया है। सारे के सारे सप्लाई बन गए, कोई भी सप्लाई मिसिंग नहीं है। अब इसके बाद हम दूसरा वाला बोर्ड चेक करें, इसमें क्या प्रॉब्लम है। यहाँ तक सप्लाई आ रही है जैसा कि मैंने पहले बताया था। अब देखिए इसका फ्यूज भी ठीक है। अब लाइन फिल्टर ट्रांसफार्मर या चॉपर के पास इसका आउटपुट सप्लाई नहीं मिल रहा है। अब अगर दोनों लेग खराब है तो इसका मतलब है कि आगे हमारा कहीं शॉर्ट है। और ताज्जुब की बात है कि फ्यूज नहीं खराब हुआ है, ये लाइन फिल्टर ट्रांसफार्मर ही खराब हो गया है, जबकि पहले फ्यूज खराब हो जाना चाहिए था। अब इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना कमज़ोर उसका वायर है चॉपर का। तो अब हम आगे मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में डालेंगे और सबसे पहले शॉर्ट के लिए चेक करेंगे। तो कैपेसिटर के पास यहाँ देखिए फुल शॉर्ट आ रहा है। तो शॉर्ट में हमारा कैपेसिटर भी ख़राब हो सकता है, डायोड भी ख़राब हो सकता है और आईसी भी ख़राब हो सकता है। शॉर्ट सर्किट में सबसे ज़्यादा यही तीन चीज़ खराब निकलते हैं। लेकिन पहले नंबर डायोड की जांच करेंगे। अगर डायोड सही निकलता है तो उसके बाद हम कैपेसिटर पर जाएंगे और उसके बाद अगर कैपेसिटर सही है तो आईसी के पास। तो यहाँ पहला डायोड बिल्कुल ओके है और दूसरा भी शॉर्ट नहीं बता रहा। तीसरा देखिए, तीसरा शॉर्ट है, उसके बाद चौथा, चौथा भी शॉर्ट है। अब इतना फुल शॉर्ट होने के बाद भी चॉपर खराब हो गया, फ्यूज नहीं खराब हुआ। कुछ भी हो सकता है। तो हम सबसे पहले डायोड के एक एक पिन को अलग करके एक बार फिर से जांच करेंगे। ये शॉर्ट ही है और ये भी शॉर्ट है। तो इसको चेंज करें। चेंज करने के बाद, शॉर्ट दूर होने के बाद हमारा आगे का क्या प्रोसेस होता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। और यहाँ लूज कनेक्शन नहीं होना चाहिए। इसमें 4007 डायोड भी चलता है, या फिर जो डायोड कंपनी ने दिया हुआ है उसको भी आप लगा सकते हैं अगर आपके पास मौजूद है। और देखिए यहाँ लाइन फिल्टर ट्रांसफार्मर को हम पहले डायरेक्ट करके जांच करेंगे। ये सब बस चेक करने के लिए है। आप दूसरा लगाना पड़ेगा। यहाँ पे मैं बस पावर सप्लाई चेक कर रहा हूँ, नहीं तो इस तरह से काम नहीं चलता है।
कोई कोई मैकेनिक यहाँ से शॉर्ट करके ट्रांसफार्मर को भी देता है, लेकिन वो एक अच्छा काम नहीं हुआ। तो अगर आपके पास पुराना मौजूद है तो लगाएं, या नया तो मिलने का चांस बहुत कम ही रहता है। तो इसके बाद फिर हम इसकी जांच करेंगे कि हमारा पावर सप्लाई ओके हुआ या नहीं हुआ। तो चलिए चेक करते हैं। अब मल्टीमीटर को डीसी में कर देना है, 20 वोल्ट या 200 वोल्ट रेंज में। और मीटर का माइनस माइनस पर, और प्लस का देखिए 12 वोल्ट सप्लाई। ये दोनों पावर सप्लाई जो हमने बनाया है वो नया ही है। कितना पावर सप्लाई नया में ही खराब निकल रहा है। और भी नया पावर सप्लाई मेरे पास है जिसको मैं आगे बनाऊंगा। और देखिए 12 वोल्ट भी हमारा मिल गया। तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना कीमती समय आपने हमें दिया।